बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक सतरंगी फिट चैनल सरगोदा। और मैं हूँ आपकी दोस्त समीना तारिक। कैसे हैं मेरे सब दोस्त, मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, मुस्कुराते रहें। तो ये देखें जी, गर्मियों में पैरट का क्या हाल हो जाता है। बेचारे ठंड ठंड ढूंढ रहे होते हैं। हम इनको बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, इनकी पंखे के नीचे रखते हैं। जहाँ भी ठंड वाला हिस्सा होता है हम वहाँ पर अपने साथ साथ इनको रख रहे होते हैं। और ये देखिए, सारी इनकी पसंद की चीज़ें हैं। मिट्ठू तो बीज उठा के खा रहा है करेले के। ये देखें, ये है मुन्ना और दूसरा वो भाग गया डर से, लेकिन इनको तो बहुत ही पसंद है ये बीज। और ये मिर्चें, टमाटर, सबके सीड्स बहुत खुश होके खाते हैं। खीरा भी बहुत ही शौक़ से खा लेते हैं। और देखिए, मिट्ठू तो बड़ा दीवाना है इन बीजों का। करेले के बीज बहुत ही शौक़ से खा लेता है। और इनको नहलाना बहुत ज़रूरी है। गर्मियों में इनको स्प्रे बॉटल में पानी डाल के इनको हम स्प्रे करते हैं। लेकिन हर साल हमारे जो पैरेट हैं काफ़ी वीक हो जाते हैं। मिट्ठू तो बिल्कुल बेरंग सा हो जाता है। देखें, वाइट वाइट होना शुरू हो गया। पूरा साल ही बिल्कुल ठीक रहता है। बहुत ही प्यारा रहता है। इसका कलर बहुत ही खूबसूरत लग रहा होता है। लेकिन जैसे ही ये बरसात के दिन या ये वाला मंथ शुरू होता है, आगे जैसे हफ्स वाले दिन शुरू होने वाले हैं, तो बस इस बेचारे का तो बिल्कुल भी इसकी ब्यूटी ख़त्म होती जाती है। वाइट होना शुरू हो जाता है। देखें, इसका कलर नेक से नीचे नीचे वाइट वाइट हो गया। और अजीब से इसके जो पैर हैं वो होने लगते हैं। ऊपर से तो कटे हुए हैं और नीचे से नहीं आ रहे। ये मुन्ना तो हर चीज़ का शौकीन है, इसे बहुत शौक़ है सब चीज़ें खाने का। ये देखें, जब हम इनको प्लेट में रख के देते हैं तो ये हमेशा यही करते हैं कि प्लेट को दूर ले जाते हैं। और ये हमारा सोफ़ा पड़ा है पीछे, ये प्लेट भी दिखाई दे रही होगी, इसके अंदर ये बोटी थी और ये वहाँ पर ले गया और वहाँ पर खाना शुरू हो गया। वो जो है, आपको वो सीढ़ी का पेडेस्टल गोल गोल नज़र आ रहा होगा, वहाँ पर ये जाता है। और इस जगह पर हम सोफ़े के प्लेट रखते हैं तो ये खाते हैं, और वरना इन नाराज़ होने लगते हैं। अब दूसरा जो है वो डर डर के हैं तो कुछ हो रहा होता है इससे। अब आ गया कि ये सब खा रहे हैं तो मैं भी खाना शुरू कर दूँ। आप भी अपने पैरेट को सब्ज़ियाँ दें। आजकल बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी सब्ज़ियाँ दें, खीरे दें इनको। खरबूजे के बीज और गरमे के बीज बहुत पसंद होते हैं। बैंगन पसंद होते हैं। जो हम टिंडे ला रहे होते हैं उनके बीज बहुत पसंद होते हैं। काफ़ी मतलब सीड्स वगैरह बहुत पसंद करते हैं। आम की गुठली, आम भी बहुत शौक़ से खाते हैं। जो हमारी तोती थी वो तो आम की गुठली को काटा करती थी और ये सारे लड़ रहे होते थे। लेकिन वही बात होती है कि लड़कियों को कुछ और पसंद होता है, लड़कों को कुछ और पसंद होता है। तो वो बहुत शौक़ से आम की गुठली खोलती थी, उसके अंदर से कुछ निकलता है वो खाया करते थे। लेकिन अब हम इनके आगे रखते हैं तो वो इंटरेस्ट कम ही लेते हैं। ये देखिए मिट्ठू बेटा, मिट्ठू बेटे, मियाँ मिट्ठू, मियाँ मिट्ठू, मिट्ठू को रोटी दो, मिट्ठू को रोटी दो, मिट्ठू बेटे, मियाँ मिट्ठू। ये मुन्ना बोल रहा है, मिट्ठू बेटे चूरी खानी है, मियाँ मिट्ठू चूरी खानी है, मिट्ठू बेटे। इन्हें अब इस वक्त कुछ भी होश नहीं है। अब इन्होंने इस प्लेट को ख़त्म करना है। और मिट्ठू बिल्कुल सेपरेट होके इस बेचारे को मारते भी बहुत हैं ये दोनों। इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। इस बेचारे की शामत आई रहती है। तोते भी इसी को मारा करती थी और ये जो दोनों हैं ये भी इसी को मारते हैं। जैसे ही वो थोड़ा सा आगे होगा तो फिर देखें इसको मारेंगे, इसलिए बेचारा खुद ही एक साइड पर आ जाता है। मिट्ठू बेटे, मियाँ मिट्ठू, मिट्ठू को रोटी दो,
देखें बेचारा डरता डरता जाता है और बीज उठा के ले आता है। मुन्ने को बहुत पसंद है ये टमाटरों के बीज, तो दीवाना है इनका, बहुत खुश होता है जैसे ही टमाटर देखता है। जब हम कुकिंग कर रहे होते हैं तो मैं टमाटरों के बीज अलग से निकाल देती हूँ, फिर ये सारे खाता है। देखिए अभी ये छांटियाँ कर रहा है और सबको ना जो जो अच्छा लग रहा है उसको खा रहा है। और वेस्ट बहुत करते हैं, बहुत ज़्यादा। वो देखें जैसे ही मैं थोड़ी सी आगे होती हूँ इतना डरता है हमारा ये पैरेट, इतना डरता है। इसे काफ़ी साल हो गए हमारे घर आए हुए, लेकिन ये इसका डर अभी तक बाकी है। जैसे ही हम पास आते हैं तो ये आगे आगे जाना शुरू हो जाता है। अगर हम कुछ देते हैं, इसको बहुत पसंद होता है, तो फिर ये खींचते हैं हमारे हाथों से। और ग्रीन वाला जो लोबिया होता है वो भी ये बहुत खाते हैं। देखिए इनका पिंजरा नीचे से वो ही भरा पड़ा है, क्योंकि आजकल इनको यही दिया जा रहा है ज़्यादातर। ठंडी ठंडी चीज़ें, बाजरा भी देते हैं, पानी देते हैं। पानी इनका अलग से हमने पिंजरे के ऊपर रखा होता है ताकि इनको गर्मी ना लगे। आते जाते फिर ये पानी पी रहे होते हैं, पिंजरा पंखे के नीचे। और देखिए मौज लगी अब इनकी। मुन्ने मुन्ने मुन्ने, मिट्ठू बेटे, मिट्ठू बेटे, मिट्ठू बेटे। ये खुद से तोतों की वीडियो भी ये देखें इनके काम, ये देखें नीचे गिरा रहे हैं। बहुत गंद डालते हैं, ये देखें पूरा घर साफ होता है, सिर्फ इनकी वजह से गंद डलता है हमारे घर। जो भी चीज़ हम इनको देते हैं पिंजरे के ऊपर रखते हैं, लेकिन ये फिर ऊपर से नीचे ले जाते हैं और कुछ ऐसे ही फेंक रहे होते हैं। बहुत मगन है माशाल्लाह से। अब ये देखिए हम उसको मारने आ रहा है, जो उसके मुंह में होता है ये छीनता है उससे। मिट्ठू बेचारा देखें खाली हो गया, और जो कुछ वो खा रहा होता है ये हमेशा उसके मुंह से खींचता है। मिट्ठू बेटे, मिट्ठू बेटे। कहना कि अभी ये मगन है और मुझे भी थोड़ी कुकिंग करनी है, इसलिए इन पैरेट को खाने देते हैं और बहुत ही मज़े कर रहे हैं ये। वीडियो अच्छी लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। पैरेट की वीडियो होती है जो हमारे लिए ये भी बहुत हेल्पफुल होती है, क्योंकि इनके पानी का ख़ास ख्याल रखें आजकल, और पानी बिल्कुल बाहर अलग सेपरेट से रखें। जो लोग अपने तोतों को हमारी तरह यूँ ही खुला छोड़ते हैं, तो बहुत ज़्यादा इनका ख्याल रखें। इनके पानी का, ख़ुसूसन इनके खाने पीने का, जो भी ये पसंद करते हैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा दें। वीडियो अच्छी लगे तो इसको सब दोस्तों में शेयर किया करें। और जी अपना बहुत सारा ख्याल रखें, गर्मी के दिन हैं, आप ख़ुद भी बहुत सारा पानी पिएं, अपने पानी का ख्याल रखें। दुआ में याद रखिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।